हाय, गुड मॉर्निंग। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब काफ़ी अच्छे होंगे और लाइफ में अच्छा कर भी रहे होंगे। जैसे सर्दी स्टार्ट हो गई है। सर्दी जब स्टार्ट होती है तो नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, ये तीनों चीज़ मतलब ज़्यादा बढ़ जाती है ना। तो अभी हम सबसे पहले आज की वीडियो में बात करेंगे ड्राई कफ़ के बारे में। ड्राई कफ़ कैसे होता है और इसको ठीक करने के लिए क्या दिया जाता है, क्योंकि काफ़ी सारे कफ सिरप आते हैं मार्केट में और हर एक कफ सिरप की एक अपनी स्पेशलिटी होती है कि आप ये कफ सिरप देंगे तो वो मतलब वो चीज़ ठीक करेगा। तो इसको हमने डिटेल में जानना है ड्राई कफ को। बाकी जो बाकी चीज़ें हैं वो हम दूसरी वीडियो में आपको बताएंगे। अभी हम सिर्फ बातें करेंगे ड्राई कफ के बारे में। ड्राई कफ सिरप और ड्राई कफ होता कैसे है, इसको ठीक कैसे कर सकते हैं घर पे और मेडिसिन के थ्रू। ज़्यादा टाइम ना लेते हुए चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ड्राई कफ कुछ नहीं है। ड्राई कफ जो है आपका वो होता है, मतलब वो खांसी होती है जिसमें बलगम नहीं आता है। बेसिकली आप इसको ऐसे मान सकते हैं, अगर इंग्लिश में हम बात करें तो इंग्लिश में इसको बोलते हैं विदाउट म्यूकस कफ। ड्राई कफ मतलब विदाउट म्यूकस कफ। देन हम अब ये होता कैसे कैसे है, ये श्वास नली के द्वारा हो सकता है, मतलब श्वास नली में हो सकता है, स्वर यंत्र, लैनेक्स, और गले में हो सकता है, टॉन्सिल, या फिर डस्ट या गैस जैसे एसिड की भाप या मिर्च के पाउडर आदि से भी खांसी हो सकती है। ठीक है, अभी ये तो हो गया खांसी। या कभी कभी ऐसा हो जाता है कि मतलब कुछ मरीज ऐसे होते हैं जिनको बाहर की चीज़ें, मतलब वो वैसे क्लाइमेट में चले गए जहाँ पे उनको वो सूट नहीं किया, तो लंग्स पे इफेक्ट करता है, उसकी वजह से भी खांसी हो जाती है। तो अभी बात करते हैं कि इसको ठीक कैसे करें। मान लिया हो गया है, अभी इसको ठीक करने के लिए क्या। मार्केट में एक आता है DX सिरप, OTC में आता है, ओवर द काउंटर ड्रग है, आराम से मिल जाता है। तो OTC जो ड्रग आता है, मतलब OTC जिस ड्रग की हम बात कर रहे हैं, कफ सिरप, कोई भी जा करके बोलता है कि मेरे को कफ सिरप दे दो, तो मरीज सॉरी डॉक्टर्स या मेडिकल प्रैक्टिशनर, फार्मासिस्ट, ये पूछ लेता है कि आपको सूखी खांसी है या बलगम वाली खांसी है। ये मैं डॉक्टर्स और मरीज दोनों के लिए वीडियो में बना रहा हूँ। ठीक है, तो यहाँ तक आपको समझ में आया, मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे। अभी बात करते हैं ड्राई कफ सिरप कि ड्राई कफ सिरप में होता क्या है। तो ये ड्राई कफ सिरप में, मतलब कोई भी कंपनी की हम बात कर रहे हैं, ये DRX की बात नहीं हो रही है, किसी भी कंपनी की। अब इसमें आपको मिलेगा एक सबसे ऊपर डेस्टोमोरफेन, डेस्ट्रोमेथोफेन, मेथोरफेन। सेकंड नंबर पे मिलेगा आपको फिनाइलैप्रिन, हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरफेन आयरमीन, क्लोरफेनारमीन। अब डेस्टोमोरफिन एक्चुअली में होता क्या है, अब इसकी हम इसकी पहले कंपोजिशन की बात कर लेते हैं। डेस्टोमोरफिन, तो डेस्टोमोरफिन किसी कफ सिरप में आपको मिलेगा 10 mg, और किसी में मिलेगा 15 mg। और जो फिनाइलैप्रिन है और क्लोरफेनारामिन है, ये आपको सेम क्वांटिटी में मिलेगा। मतलब ये मिलेगा आपको 5 mg, ये मिलेगा 2 mg। मतलब फिनाइलैप्रिन मिलेगा आपको 5 mg जैसे इसमें है, और ये मिलेगा आपको 2 mg क्लोरफिनाइल एप्रिन। तो अब हमने जैसे डेस्टोमोरफिन की बात की थी, तो यहाँ पे हमने बताया आपको कि ये जो है अलग अलग क्वांटिटी मिलता है। अब जैसे DRX VP फार्मा के प्रोडक्ट की मैं बात करूँ तो इनके इसमें आपको मिलता है 15 mg, और फिनाइल रैप्रिन आपको मिल जाता है 5 mg, और क्लोर फिनाइल रैप्रिन मिल जाता है आपको 2 mg। तो ये इसका कंपोजिशन होता है और ये ड्राई कफ सिरप में आता है। अभी बात कर लेते हैं हम इसकी डोज की, इसको कितना डोज में लेना चाहिए। तो जो मतलब एडल्ट जो 18 साल से ऊपर के होते हैं उनको दो दो ढक्कन लेना होता है। ये ढक्कन इसका होता है 7.5 ml, ये वाला। तो 7.5 ml का ये जो ढक्कन है, इसके अकॉर्डिंग हम इसको ले सकते हैं 2 बार, दो दो ढक्कन 2 बार। और अभी बात आती है बच्चों की, जो छोटे बच्चे को हम इसको कितना देंगे। तो छोटे बच्चे के लिए ये रहेगा आपका
मतलब अकॉर्डिंग टू बॉडी वेट। अब बॉडी वेट जैसे जैसे बच्चे का बॉडी वेट होगा उसके अकॉर्डिंग हम दे सकते हैं। फिर भी मैं आपको जनरल रेंज बता देता हूँ कि जो 5 साल का बच्चा है, 5 से लेकर 12 साल तक के बच्चे को सुबह शाम दोपहर 2.5 से 3 ml आप दे सकते हैं इजीली। ओके। अभी तो मैंने आपको डोज बता दी, बट मैंने इसमें क्या किया, इसमें एक चीज़ मिस कर दी। मैंने इसका थोड़ा सा आपको मतलब बेसिक चीज़ नहीं बताई। ये डेस्टोमोर्फिन क्या है, फिनाइलएप्रिन क्या है, फिनारएपमिन क्या है। तो डेस्टोमोर्फिन एक्चुअली में होता क्या है, ना ही तो ये एनएसएड होता है, ना ही ओपीएट होता है, ना ही एंटीहिस्टामिन होता है। तो ये है क्या, एक्चुअली ये आता है एंटीट्यूसिव ड्रग में। अब एंटीट्यूसिव ड्रग की भी अपनी क्लासिफिकेशन होती है। तो ये जब इसकी क्लासिफिकेशन करते हैं तो ये आता है डी कंजेस्टेंट, मतलब कंजेस्टेंट डी डी कंजेस्टेंट वो ड्रग होती हैं जो हेल्प करती हैं कफ को सप्रेस करने में, मतलब खांसी को दबाने में। अब ये काम कैसे करती है, तो डेस्टोमोर्फिन एक्चुअली बेसिकली काम करती है जो मतलब ब्रेन ब्रेन में ये जा कर के करती है, क्या डायरेक्टली एक्टिंग करती है कफ सेंटर पे। वो कफ सेंटर होता है ब्रेन में, तो वहाँ पे जा कर के एक्ट करती है। तो इसी की वजह से हमारा क्या होता है, कफ रुक जाता है। अब ये फिनाइलएप्रिन क्या है और क्लोरफिनार्मिन क्या है, एक्चुअली हमें पता होना चाहिए कि हम 3 चीज़ ले रहे हैं, ये हैं क्या। तो क्लोरफिनार्मिन मैलिटेट, हाँ मैलिटेट, तो ये होता है एंटीहिस्टामिन ड्रग, ठीक है। और थर्ड नंबर एंटीहिस्टामिन ड्रग। अब जब इन दोनों को क्योंकि अब आप पूछेंगे एंटीहिस्टामिन ड्रग क्या होती है। एंटीहिस्टामिन ड्रग वो होती है जो खाज खुजली ईचिंग, सॉरी खाज खुजली ईचिंग एक ही बात होती है, खुजली को ही ईचिंग बोलते हैं इंग्लिश में ना। आपका नेजल डिकंजेस्टेंट कोल्ड, ये इसमें आपका काम कर जाता है। अभी लास्ट वन है क्लोरफिनारेमिन मैलिटेट। क्लोरफिनारेमिन क्लोरोफेन आयरमीन मीन क्लोरफेन आयरमीन। मैं इसको रिपीट इसलिए बोल रहा हूँ ताकि आप इसको प्रॉपर प्रोनाउंस करें। तो वंस अगेन, क्लोरफेन आयरमीन, क्लोरफेन आयरमीन, क्लोरफिनायरामीन। ओके। ये आपका, ये मैंने आपको बता दिया। अभी हम बात कर लेते हैं मार्केट प्राइस क्या इसका होता है। तो देखिए, अगर हम DRXCP फार्मा के प्रोडक्ट की बात करते हैं तो इसका मार्केट प्राइस होता है 99 रुपीज़, मार्केट रेट है। और हम अगर अब बात करते हैं, हाँ अभी हमने फिनाइलएप्रिन का नाम इसमें नहीं लिया, हमने बस इसको करा, पर इसका यूज़ एक्चुअली हमने नहीं रखा। तो हम इसका फिनाइलएप्रिन का अगर हम यूज़ की बात करें तो ये नेज़ल डीकंजेस्टेंट, मतलब नाक की प्रॉब्लम जैसे छींक बार बार आना, ड्राई कफ में ऐसा होता है बार बार छींक आती है, तो ये उसमें प्रॉपर काम करता है। तो अभी हम इन शॉर्ट में अगर इन तीनों की बात करें तो जो हमारा डेस्टोमेथोर्फेन डेस्टियोमेथोर्फेन डेस्टियोमेथोर्फेन और फिनाइलएप्रिन, क्लोरफेन आयरामीन, डेस्टोक्लोरफेनामिन, ये डीकंजेस्टेंट होते हैं। और ये फिनाइलएप्रिन आपका एंटीहिस्टामिन, सॉरी देखिए, अभी मैंने खुद से आपको गलत बता दिया। मैं फिर इससे एक बार करेक्ट कर लेता हूँ। जो आपका क्लोरफिनाइलएप्रिन और डेस्टोमॉर्फिन, इसीलिए इनको सीक्वेंस में लिखा है। ये दोनों आपका हो जाते हैं डीकंजेस्टेंट, मतलब डीकंजेस्टेंट वो ड्रग होती हैं जो कफ को सप्रेस्ड करने में काम करती हैं। और फिनाइलएप्रिन क्या होता है, ये क्लोरोफिनाइल अमीन क्या होता है, आयरामीन।
क्लोरोफेनरामिन क्या मैलिटेट क्या होता है? ये होता है एंटीहिस्टामिन ड्रग, जो कोल्ड और आपका कोल्ड, ये फ्लू, हाई फीवर, इनको ये कम कर देती है। तो आज हमने ड्राई कफ के बारे में सुना, और अभी हम अगली वीडियो में बात करेंगे DRX एड्राइल LS, मतलब जिसको अगर हम नॉर्मल भाषा में कहें तो नमूनिए वाला कफ सिरप, क्योंकि ये बच्चों में ज़्यादा दिया जाता है। सो वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया है, प्लीज़ वीडियो स्किप ना करें। और सेकंड, अभी हम इसकी बात कर लेते हैं साइड इफ़ेक्ट, क्योंकि हर ड्रग का अपना साइड इफ़ेक्ट होता है। तो अभी हम इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करते हैं। ये DX वाला जो DRX एड्राइल DX सिरप, साइड इफ़ेक्ट क्या है? अगर आप इसकी नॉर्मल डोज से ज़्यादा लेंगे तो आपको एडिक्शन हो सकता है। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, इसकी ज़्यादा डोज लेनी नहीं है। जितनी भी फार्मासिस्ट या डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब करता है, प्लीज़ उतनी ही डोज लें, अदरवाइज़ आप एडिक्टिव हो सकते हैं, मतलब आपको लत लग सकती है। सेकंड, सेडेशन। थर्ड, आपको ड्राइव करते हुए इसको बिल्कुल नहीं पीना है, या कोई मशीनरी पे काम करते हुए इसको नहीं पीना है, मतलब इसको अवॉइड करना है। फोर्थ, सॉरी ये साइड इफ़ेक्ट नहीं है, पेट में दर्द और वोमिटिंग्स आना, ये सभी इसी के साइड इफ़ेक्ट हैं। सो वीडियो हम यहीं पे ख़त्म करते हैं, और जानकारी के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच।